दोस्तों, ये मुर्गी बहुत मेहनत से एक देखो दोस्तों, घोंसले को ये बनाती मुर्गी है, कितने सारे फिर अंडे उसमें देती है बहुत यार। सारे अंडे को देती तो है। इसके लिए एक कुछ लाइक दिनों और में अंडों से सब्सक्राइब कर बहुत देना। सारे चूजे बाहर आते हैं। फिर मुर्गी उनके लिए खाना मैं ढूंढने जिसकी भी जाती वीडियो यूज कर रहा हूँ है, ना, लेकिन ये प्लीज यार हरामी बाज कोई पेड़ पर ट्राई बैठा ना हुआ देना। देख रहा होता है और मुर्गी के चूजे के पास आता लास्ट पर मैं है और एक आपकी चूजे को वीडियो उठाकर डिलीट उड़ जाता तुम है। वीडियो पूरी फिर देखना मुर्गी और शाम वीडियो को अच्छी वापस लगी तो आती है तो लाइक एंड बहुत रोने लगती सब्सक्राइब है, कर देना। क्योंकि किसी ने मुर्गी के लिए सब्सक्राइब नहीं किया।